दोस्तों, आप में से कई लोग खर्राटे लेने की आदत से परेशान होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर खर्राटे आते क्यों हैं और इनकी वजह से हमें क्या नुकसान हो सकता है? आइए मैं आपको बताता हूँ। जब कोई सोता हुआ व्यक्ति अपनी नाक से तेज आवाज निकालता है तो इसे स्नोरिंग यानी खर्राटे लेना कहते हैं। इसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया भी कहा जाता है, मतलब कि सोते समय सांस ठीक प्रकार से ना ले पाना। इसके कई कारण हैं, जैसे गर्दन का छोटा होना, मोटापा होना आदि। इन कारणों से व्यक्ति सोते समय सांस नहीं ले पाता है और नाक से तेज आवाजें आती हैं। यह एक गंभीर अवस्था है और इस कारण व्यक्ति की नींद पूरी नहीं होती है तथा वह दिन में भी थकान महसूस करता है। आपको यह फैक्ट कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।